क्या आप जानते हैं कि दुनिया का सबसे खतरनाक पक्षी कौन सा है? कैसोबरी बर्ड, जिसका नाम सबसे खतरनाक पक्षी के तौर पर गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में दर्ज है। यह ऑस्ट्रेलिया और पश्चिमी अफ्रीका के देशों में पाए जाते हैं। इसके पैरों के अंगूठे में अंदर की ओर छुरे जैसा पंजा होता है, जिससे यह इंसान का पेट चीर सकता है। अपने परिवार के साथ रहना पसंद करने वाले इस पक्षी को बहुत अच्छे तरीके से तैरना आता है। ज्यादातर पानी के पास रहने वाले इन पक्षियों का पसंदीदा आहार है मछली। तो प्लीज ऐसे और जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।